अम्मी जान, अबू जान, हम मदरसा जा रहे हैं। रुक जाओ सलीम, तुम्हें मदरसा जाने की जरूरत नहीं। किस लिए अब्बू? क्योंकि हिंदुस्तान ने हमारे मुल्क पाकिस्तान पर हमला कर दिया है, जिसके खातिर आज से तुम्हें बम बनाना सीखना होगा ताकि तुम अपने मुल्क की हिफाजत कर सको। इमरान मियां खुद के पिछवाड़े की तो हिफाजत कर न सके, चले मुल्क की हिफाजत करने के लिए